हेलो दोस्तों, कैसे हो सब लोग। उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग अच्छे हो गए। तो गाइस दोस्तों, आज फिर एक न्यू सवेयर नई चैप्टर के साथ आज फिर एक न्यू वीडियो लेके आए हैं। तो जैसे कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि आज हम किस टॉपिक पर वीडियो लेके आए हैं। जितने भी बुलेट कस्टमर हैं या बुलेट रखने वाले दोस्त हैं, उनके साथ ये प्रॉब्लम जरूर आई होगी। टिक टिक नॉइस की प्रॉब्लम, टैप की नॉइस प्रॉब्लम। आज हम बताएंगे टिक टिक साउंड प्रॉब्लम कहाँ से आती है और किस वजह से आती है और कौन से कारण की वजह से, और आप कैसे सही करवा सकते हो। आज ये पूरी वीडियो आपके लिए यूजफुल हो सकती है। जितने भी बुलेट कस्टमर हैं या बुलेट रखते हैं, बुलेट भाइयों को, लवर्स के लिए ये वीडियो बहुत यूजफुल होने वाली है। तो गाइस, जैसे कि आपको पता ही है कि बुलेट के अंदर ये बात नॉर्मल है। तो सबसे पहले मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ कि बुलेट के अंदर टैपट होती ही नहीं है, इसके अंदर होती है हाइड्रोलिक। हाइड्रोलिक पर आपने कोई वीडियो, कोई कंसेप्ट की वीडियो चाहते हो तो आप प्लीज मेरे को कमेंट करके बताओ। तो हम आपको बताएंगे कि हाइड्रोलिक पूरी वीडियो बना के देंगे आपको। तो चलते हैं वीडियो के अंदर, आपको दिखाते हैं कि ये टैप नॉइज कहाँ से आती है और किस वजह से आती है। आपको आगे वीडियो में दिखाते हैं आपको। सबसे पहले मैं आपको दोस्तों बुलेट की आवाज साउंड दिखा देता हूँ, फिर आपको बताता हूँ कि किस टाइप की बात आज मैं कर रहा हूँ। आपने देखा कि किस टाइप की आवाज़ है। इस आवाज़ को साइलेंट करने के लिए इस आरएच कवर को हमने सबसे पहले खोलना पड़ेगा। आरएच खोलने के लिए हमने सबसे पहले किक को हटा लिया है और 7 नंबर बोल्ट है वो भी हमने हटा लिया है। अब इसको हम खोल लेते हैं। एक 8 नंबर टी होती है, कोई भी चीज़ लेके इंजन की तरफ एक नक्का बना होता है और उसको हल्का सा दबाएंगे, जब उसको बाहर की तरफ खींचेंगे तो आरएच कवर बाहर को तरफ आ जाएगा। और हम खोलते हैं, इसको खोल के आपको दिखाते हैं क्या क्या इसके अंदर होता है, क्या कहाँ से किस वजह से प्रॉब्लम आती है। दोस्तों तो आरएच कवर खुल चुका है और आपको मैं अब बताता हूँ कि ये टिक टिक नॉइज की प्रॉब्लम सबसे पहले कहाँ से आती है। सबसे पहले हम 19 नंबर ये नट है और इसे मैग्नेट आएंगे, उसके पीछे एक 3 वोल्ट की एक प्लेट लगी हुई है, उसको उतारते हैं। सबसे पहले हम मैग्नेट को उठा लेते हैं और आपको दिखाते हैं कि कहाँ से ये प्रॉब्लम आती है। यह पुल्लर से भी हो जाता है, बट हम आसान तरीके से इसको खोल लेते हैं क्योंकि हमारी दिन रात प्रैक्टिस होती है। दोस्तों, अगर किसी को नहीं आता तो इसको मैग्नेट पुल्लर से ही आप खोलिए, वरना इससे पंगा मत लीजिए आप। मैं तो यही सजेस्ट करूँगा दोस्तों से। दोस्तों, मैग्नेट अभी खुल ही गया है, बस मैग्नेट आपके सामने ये खुल गया है। इसके पीछे 5 नंबर 5 एल की इस प्लेट को खोलने के पहले हमने फिर 5 नंबर बोल्ट दिए हुए हैं, वो हमें खोलने पड़ेंगे। इसके अंदर एक मैग्नेट काटर होती है, जो कि इस मैग्नेट के अंदर देखोगे ना, इस सुराख के अंदर और क्रैंक शाफ्ट के अंदर भी एक काटर टाइप का निशान बना होगा। इसके अंदर एक चांद टाइप सी एक काटर होती है, तो उसका वो ज़्यादा ध्यान रखना। तो चलते हैं, सबसे पहले हम 5 नंबर की एल की बोर्ड से हम ये 3 नट खोल लेते हैं ऊपर की। तो गाइज ये प्लेट खुल चुकी है, आपको देख सकते हो। तो आप प्लेट के पीछे आप देखोगे ना, एक सिम टाइप की एक वाशर है, दोनों सुराख के ऊपर देखोगे ना सिम टाइप की वाशर है। इन वाशरों का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि मेन प्रॉब्लम कहाँ पर होती है। पहले हम इसको आगे पीछे करके देखेंगे। इसके अंदर प्ले होती है और बाहर आगे पीछे, बाहर को तरफ आगे निकाल के देखेंगे, हल्की प्ले होगी, आप देखोगे आसान से हो जाएंगे। दोनों गरारियों में हमें नोट रखनी होगी। तो एक चीज़ मेन भी होती है, इसके अंदर होता है एक ऑयल ओ रिंग,
जहाँ से ऑयल पास होता है। इसके अंदर आप वीडियो के अंदर देखोगे ना तो ये अंदर को बड़ा हुआ है, तो ये है ऑयल पूरी तरीके से ऊपर नहीं जा रहा है। तो इस ऑयल रिंग का खास करके आप ध्यान रखना दोस्तों, क्योंकि अगर ये टूट जाता है किसी वजह से तो ऑयल ऊपर नहीं जाएगा, तो गाड़ी के अंदर ऑयल ऊपर नहीं जाने की वजह से गाड़ी सीज भी हो सकती है। तो गाइस इन गरारियों के अंदर सबसे पहले हमने आगे पीछे करके दोनों गरारियों के अंदर प्ले चेक करनी होगी कैसे होती है। और इनके ऊपर इनके आगे देखोगे ना 13 नंबर का एक बोल्ट लगा हुआ है, और 13 नंबर की से ही चाबी से ही हम इनको सेट कर सकते हैं। सबसे पहले हम इन दोनों गरारियों की आपको दिखाते हैं कि अलाइनमेंट कहाँ से होती है, और इनके ऊपर डॉट लगे होते हैं। क्रैंक के ऊपर भी दो एक निशान होता है, और आगे गरारी में भी निशान होता है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि किस टाइप का निशान होता है, कि आपको लगाकर पहले आपको मैं गरारियों के ऊपर डॉट दिखाता हूँ किस टाइप के डॉट होते हैं और कैसे इनकी अलाइनमेंट सेट होती है। फिर वहां पर हम इनकी गरारियों की सेटिंग करेंगे। तो गाइस आप देख सकते हो ना, इस टाइप ये दो डॉट लगे हुए हैं एक गरारी के ऊपर, और इधर ऊपर एक देखोगे ना दोनों गरारियों पर एक एक डॉट है। एक एक डॉट को हमने मिलाना है, और जो जहां पर दो डॉट है वो आपको क्रैंक की तरफ एक डॉट होगा, दो डॉट को उनको मिलाना पड़ेगा। अभी हम आपको दिखाते हैं कैसे हम मिला सकते हैं। एक किक मार के ही होगा, हाथ से नहीं होगा। एक आपको चाहिए, एक पेचकस भी चाहिए, ठीक है। तो अभी हम आपको अलाइनमेंट चेक करके दिखा देता हूँ किस टाइप होगी। जैसे कि गाइज इस वक्त आप देख सकते हो 1.1 एक डॉट मिल रहा है यहाँ पर, और दूसरा डॉट आपको मैं दिखा देता हूँ। दूसरा डॉट इधर देखोगे दो वाले डॉट, इधर क्रैंक के ऊपर भी एक डॉट बना हुआ है। ये डॉट मैच करते ही आपको पता चल जाएगा वो पिस्टन टॉप पर है और क्रैंक की अलाइनमेंट ओके है। इस वक्त आप देख सकते हो, हम इसको कंप्रेसर डी बोलते हैं। इसमें हल्की प्ले है, आप देख सकते हो आराम से बाहर आ रहा है, और इधर भी देखोगे ना तो ये भी आराम से हो रहा है। हम इसी की ही हल्की प्ले रखनी है, जिसमें ज़्यादा है हमने हल्की सी प्ले रखनी है। और आप देखोगे ना ध्यान से तो इसमें साइड प्ले भी है, ये देखो इधर उधर से दिख रही है ना आपको। ये प्ले हमने घटानी है इस प्ले को, ये प्ले कम हो जाएगी एकदम से, एक कुछ भी नहीं आएगी इसके अंदर, तो आपको एकदम से बाइक सही हो जाएगी। हम 13 नंबर का नट पहले ही लूज कर लिया है, और आपको हम दिखाते हैं इसको। आप किधर भी घुमाकर देख सकते हो, घुमाकर देख सकते हैं। तो आप आपको एक राउंड पर एक थां पर ऐसा लगेगा कि ये हल्का सा टाइट नजर आएगी, तो आपको हल्की सी टाइट आए तो वहां पर इसको रख लेना है। इस वक्त मैं देखो आपको कर रहा हूं, तो मेरे को यहाँ पर थोड़ा मैं देखो चारों ओर घुमा के देखता हूँ, तो अभी देखो इधर मेरे को थोड़ी सी टाइटिंग लग रही है। तो आपको टाइट जहाँ पर लगेगा तो वहाँ पर ही रखना है, और आगे पीछे गरारी को भी रखना है। तो इस वक्त आप देख सकते हो। तो अब आपको दिखाता हूँ कि आगे पीछे करता हूँ तो इसमें प्ले नहीं है। आप देखो आगे इसको करता हूँ तो प्ले नहीं है, आगे पीछे करूँगा तो थोड़ी बहुत होनी चाहिए। अब इस साइड की हम गरारी करते हैं, इस साइड को भी गरारी को वैसे ही हमने 13 नंबर वाला नट यूज कर लिया है, और हमने इस वक्त आपको देख सकते हैं इसके एंटी क्लॉकवाइज घुमाते हैं तो एक साइड हमें टाइट लग रहा है। तो अब क्लॉक की ओर देखेंगे तो आपको आगे पीछे करके देखते हैं, तो हमें ये देखो आगे पीछे करते हैं तो हमें टाइटनेस जहाँ पर फील होती है वहाँ पर हम गरारी को सेटिंग करते हैं। तो इसमें भी हम उसी तरह ही साइड प्ले आगे पीछे प्ले दोनों प्ले नहीं होनी चाहिए, तो हम कह सकते हैं कि गरारी एकदम ओके है। तो आप इस वक्त हमने फिर सारा काम होने के बाद इसके बाहर एक 13 नंबर बोल्ट और दिया हुआ है, वो भी हमने उसको कर सकते हैं, वो भी हम इसको टाइट कर देंगे।
दोनों गरारियों की गरारी हमने चेक कर दी है। तो गाइज मैं इस वाली में थोड़ी सी प्ले थी वो भी मैं कर देता हूँ अभी। तो जल्दी जल्दी से मैं करता हूँ और आपको फाइनल में आपको दिखाता हूँ कि दोनों गरारियाँ की कहाँ से प्ले नहीं होनी चाहिए। आगे पीछे भी हल्की हल्की ये आप देख सकते हो टाइट हो चुकी है आगे से, और आगे पीछे भी करता हूँ तो आपके सामने कोई प्ले नहीं है इस वक्त। ये देखो इस गरारी में कोई प्ले भी नहीं है अभी। अभी थोड़ी सी और टाइट कर देता हूँ, इससे को टाइट करने से अच्छी एकदम से अच्छी तरीके से हो जाएगी। तो मैं पीछे की ओर देखता हूँ या आगे आगे देखूंगा, थोड़ा सा टाइट हो रही है। तो मैं अभी इसको करके आपको दिखाता हूँ आखिरी में कि कैसे होता है। तो लो गाइस हो ही गई है, बस आखिरी में बस ये दो नट आप इस वक्त देख सकते हो, साइड में कोई प्ले नहीं है। तो इस साइड में आप देखो आगे पीछे करके दिखा रहा हूँ आपको, कोई प्ले नहीं है इस वक्त। तो गाइस ये देखो अब इस वक्त हो ही गई है ये। तो अब गरारी फाइनल हो ही गई है गरारी। तो इस वाली गरारी में मैं दिखाता हूँ। तो ये गरारी हल्की सी करने वाली है और इस वाली भी देखो ना। तो दोनों में कोई किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है, आगे पीछे करोगे तो भी एक थोड़ी बहुत प्ले होनी चाहिए, ज़्यादा भी एकदम से जाम नहीं करनी, हल्की हल्की प्ले होनी चाहिए। तो चलते हैं सिम वॉशर लगाते हैं दोनों की तरफ। इन गरारियों को ऊपर दोनों सिम वॉशर लगेगी, फिर प्लेट लगेगी, फिर मैग्नेट लगेगा। और इस ओ रिंग का खास करके ध्यान देना, ये ओ रिंग लगाएंगे और मुगलैल ऊपर जाएगा तो इसके ऊपर से होके पूरे हेड के अंदर जाएगा, पूरे इंजन के अंदर सप्लाई करता है। क्योंकि यहाँ पर ये जोड़ का एक चैन का काम करते हैं, इस वजह से कि नहीं इस ओ रिंग का मेन काम होता है, ये ऑयल पंप के ऊपर रबड़ लगती है, इसके अंदर हाइड्रोलिक होते हैं, फिर गरारी इसके अंदर केम और गरारियों की सेटिंग करनी पड़ती है। तो चलते हैं गाइस आपको फाइनल हम दिखाते हैं इसके अंदर कि कौन सी आवाज़ कैसी आवाज़ है अब बाइक के अंदर। तो जल्दी जल्दी फिट करता हूँ। तो लीजिए गाइज मैंने अब फिलहाल मौके पर बाइक कर दिया है फिटिंग अरेंज कवर, और अब आपको दिखाता हूँ कैसी आवाज़। आई होप दोस्तों आपको पता चल ही गया होगा कि ये वीडियो आपके लिए कितनी हेल्पफुल है। तो आपके बाइक में भी ऐसी इस टाइप की आ रही है साउंड, तो आप प्लीज इस साउंड को आपको पता चल गया कि कहाँ से ये साउंड होती है। कई मिस्त्री ऐसे होते हैं कि इसकी क्रैंक की प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम है किसी टाइप की, इसके अंदर सिर्फ ओनली इन दो गरारियों की आवाज़ आती है। तो इस टाइप से आप अपने बाइक की भी साइलेंट कर सकते हो। तो इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना, और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ शेयर भी करना। मिलते हैं कल एक नया पार्ट